कैंपिंग साइट ऑफ सोनमर्ग। श्रीनगर से आगे 40 किलोमीटर पर ये झील के किनारे कैंपिंग लगाकर आए हुए ट्रैवलर्स है। साइड में बहता हुआ झरना है। रात को झरने का साउंड बहुत अच्छा आता है, दिल को सुकून मिल जाता है। इधर से नीचे जाने का रास्ता है, नीचे गाड़ियां नहीं ले जा सकते। ये देखिए, हमने हमारे टेंट लगाए हुए हैं। हमारे साथ 4 और बंदे ज्वाइन हुए हैं सातारा के।